इधर तारापुर साइड से नाला है, इसमें तो पानी जाना शुरू हो गया ना। अभी तो आउट हो रहा है पानी, कहीं कहीं से निकल रहा है। वो स्विच गेट नहीं खोला है अभी तक, इसलिए तो पानी बढ़ रहा है। कौन सा गेट नहीं खोला? स्विच गेट मतलब जो कहाँ से लीक हो रहा है बोला आपने? इसमें जो नाला होता है, जो तारापुर में नाला यहाँ से जा रहा है पूरा।